नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कबीर और आप देख रहे हो कब सर्वल। दोस्तों, मैं अभी कार्तिका फॉल्स एक्सप्लोर करने आया हूं और ये कार्तिका फॉल्स पहाड़ के ऊपर में है और हम लोग पहाड़ के ऊपर चढ़ के जाएंगे और हम लोग बहुत ही खतरनाक रास्ता पार करके यहाँ पे आएंगे और आगे भी बहुत ही खतरनाक रास्ता पार करके जाएंगे। आए आप देखते रहिए।
दोस्तों मेरे भाई बहुत ही थक गया है और अभी पहाड़ के बहुत ऊंचा उठना है और ये तो बहुत टायर्ड हो गया है। किस तरफ है? अभी ऊपर चलना है बहुत। चलिए ऊपर। दोस्तों मैं अभी जहाँ खड़ा हूँ ये कार्तिका फॉल्स का एरिया है और हम लोग कार्तिका फॉल्स पहुँच गए। आइए आप देखिए कार्तिका फॉल्स।